हेलो फ्रेंड्स, हेल्थ टिप्स में आपका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा सिर्फ 5 मिनट में कफ और खांसी से पाएं छुटकारा। फ्रेंड्स, ये बताने से पहले आपको मैं बता दूं, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ टिप्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि फ्रेंड्स हम इसी चैनल के माध्यम से हेल्थ और ब्यूटी से संबंधित वो सारी जानकारियाँ लेकर आते हैं जिसे आप उपयोग कर अपनी हेल्थ और ब्यूटी को अच्छे से रख सकते हैं। जी हाँ, आज मैं आपको बताऊंगा सिर्फ 5 मिनट में कफ और खांसी से पाएं छुटकारा। खांसी यूँ तो एक सामान्य बीमारी है, लेकिन यह तकलीफ़ बहुत देती है। इसे दूर करने के लिए बाज़ार में मिलने वाली दवाएं आपको उनिंदा बना सकती हैं, इसलिए आप कुछ घरेलू उपाय भी आजमा सकते हैं। खांसी कितनी भी समय की हो सकती है। वैसे तो सर्दी, खांसी, सिर दर्द, जुकाम जैसी कुछ बीमारियां होती हैं जिनके इलाज के लिए हम चिकित्सक के पास जाने से बचते हैं। खांसी की समस्या होने पर आप सुकून से कोई काम नहीं कर सकते हैं। खांसी किसी भी वजह से हो सकती है। बदलता मौसम, ठंडा गर्म खान पान या फिर धूल या किसी अन्य चीज़ से एलर्जी के कारण भी खांसी हो सकती है। सूखी खांसी होने पर ज़्यादा तकलीफ़ होती है। आइए हम आपको खांसी से बचने के कुछ उपायों के बारे में बताते हैं। खांसी से बचाव के कुछ घरेलू उपाय इस प्रकार हैं। नंबर 1, गाय के दूध का 15 से 20 ग्राम घी और काली मिर्च को एक कटोरी में लेकर हल्की आंच में गर्म कीजिए। जब काली मिर्च गर्म हो जाए तो उसे थोड़ा सा ठंडा करके लगभग 20 ग्राम पीसी हुई मिश्री मिला दीजिए। उसके बाद काली मिर्च निकालकर खा लीजिए। इस खुराक को 2 से 3 दिन तक लेने से खांसी बंद हो जाएगी। नंबर 2, तुलसी के पत्ते, 5 काली मिर्च, 5 नग काला मुनक्का, 5 ग्राम चोकर, 6 ग्राम मुलट्ठी, 3 ग्राम बनफशा के फूल लेकर 200 ग्राम पानी में उबाल लीजिए। जब पानी आधा हो जाए तो उसे ठंडा करके छान लीजिए, फिर गर्म करें। बताशे डालकर रात को सोते समय गरम गरम पी लीजिए। इस खुराक को 3 से 4 दिन तक लेने से खांसी ठीक हो जाती है। खांसी होने पर सेंधा नमक की डली को आगे पर अच्छे से गरम कर लीजिए। जब नमक की डली गर्म होकर लाल हो जाए तो तुरंत आधा कप पानी में डालकर निकाल लीजिए। सोने से पहले इस पानी को पीने से खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। 1 ग्राम सेंधा नमक और 125 ग्राम पानी को आधे होने तक उबालिए। सुबह शाम इस पानी को पीने से खांसी में आराम मिलता है। खांसी आने पर सौंठ को दूध में डालकर उबाल दीजिए। शाम को सोते वक्त इस दूध को पी लीजिए। ऐसा करने से कुछ ही दिनों में खांसी ठीक हो जाती है। शहद, किशमिश और मुनक्के को मिलाकर खाने से भी खांसी में आराम मिलता है। त्रिफला में बराबर मात्रा में शहद मिलाकर भी खांसी में फ़ायदा होता है। तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय पीने से भी खांसी समाप्त होती है। हींग, त्रिफला, मुलट्ठी और मिश्री को नींबू के रस में मिलाकर चाटने से भी खांसी में फ़ायदा मिलता है। सूखी खांसी कुछ ज़्यादा ही तकलीफ़देह होती है। सूखी खांसी में कफ नहीं आता, सिर्फ खांसी आती है जो परेशान करती है। खांसी अगर ज़्यादा दिन तक आए तो उसे नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। 2 हफ्ते से ज़्यादा खांसी आने पर चिकित्सक से संपर्क अवश्य करना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को शेयर, लाइक और कमेंट करना ना भूलें। आपके शेयर और लाइक करने से ये जानकारी उन लोगों तक पहुंचेगी जिन्हें इसकी आवश्यकता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग हेल्थ टिप्स। बाय बाय।